आज बनाएंगे घर पर बहुत ही आसान तरीके से पनीर मखनी हांडी एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बनकर तैयार होगी। बच्चे बड़े सभी खुश हो जाएंगे जब इस तरीके से आप इस रेसिपी को बनाएंगे। बहुत ही यम्मी लगती है और इसे बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, कम टाइम में बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगती है। एकदम मखमली सी इसकी ग्रेवी बनकर तैयार होती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। एक बार इस तरीके से बनाकर देखें। इसे बनाने के लिए यहाँ पर पहले हमें सारी चीज़ों को इस तरीके से कट कर लेना है। पनीर आप कोई भी शेप दे सकते हैं, पनीर के टुकड़े छोटे-बड़े कर सकते हैं। इसके लिए हम पहले एक मसाला तैयार कर लेते हैं। तो 1 चम्मच मैंने साबुत धनिया लिया है, 1 चम्मच यहाँ पर जीरा, आधा चम्मच यहाँ पर काली मिर्च ली है, 2 यहाँ पर हरी इलायची, 2 यहाँ पर लौंग ली है, 3 से 4 यहाँ पर सूखी लाल मिर्च ली है। इन्हें एक पैन के अंदर डाल देंगे। गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इस मसाले को भून लेंगे। एकदम कलर चेंज नहीं करेंगे, बस हल्का-सा भूनेंगे। जब इसमें हल्की-सी खुशबू आने लगे, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट के अंदर निकाल कर ठंडा होने देंगे। यहाँ पर मैंने उसी पैन के अंदर 2 बड़े चम्मच तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल गरम होगा तो साथ में ही हम यहाँ पर प्याज डाल देंगे। तो मैंने 2 मीडियम साइज़ की प्याज़ों को इस तरीके से स्लाइस में मोटा-मोटा काट लिया है और प्याज को हल्का गुलाबी होने तक भून लेंगे। साथ में ही इसके हम 2 हरी मिर्च, 6 से 7 लहसुन की कलियाँ, 4 से 5 यहाँ पर मैंने काजू लिए हैं, आधा इंच अदरक का टुकड़ा लिया है वो डाल देंगे। सारी चीज़ों को चलाते हुए हमें भून लेना है। ज़्यादा कलर को चेंज नहीं करेंगे, बस हल्का गुलाबी होने तक इसे भून लेना है। अब यहाँ पर देखें सारी चीज़ें जो हैं अच्छे से हमने भून ली हैं। इसको हम तेल से बाहर निकाल लेते हैं। इस तरीके से इसे डालने से जो ग्रेवी है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनेगी। तो यहाँ पर देखें बस तेल में से सारी चीज़ों को हम निकाल लेंगे और इन्हें एक प्लेट के अंदर निकाल कर ठंडा होने देंगे। अब जो हमने मसाले भून कर रखे हैं उन्हें मिक्सी के जार के अंदर डालेंगे और इन्हें हम पीस लेंगे। एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाएंगे, हल्का दरदरा सा ही रहने देंगे, तभी जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा। तो यहाँ पर देखें मैंने इस तरीके से हल्का दरदरा सा मसाला पीस लिया है। इसे हम एक बाउल के अंदर निकाल लेंगे और इसी जार के अंदर हमने जो प्याज और काजू को भून कर रखा है वो भी डाल देंगे। सारे की चीज़ों को डालने के बाद इसके अंदर हम थोड़ा-सा पानी डालेंगे ताकि ये आसानी से पिस जाए। इसका ढक्कन लगाएँगे, एकदम बारीक इसका पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट को हमें एकदम बारीक ही बनाना है। देखिए एकदम इस तरीके का हमें पेस्ट पीस कर तैयार करना है, मोटा नहीं रखेंगे और एकदम बिल्कुल बारीक पीस कर तैयार हो गया है। यहाँ पर देखें जिस पैन में हमने प्याज और काजू को फ्राई करा था, वो तेल जो बच गया है वही वाला तेल को हमें फिर से गरम करना है और जो हमने पेस्ट बनाकर रखा है प्याज काजू का उसे हमें डाल देना है। इसे हम चला लेंगे अच्छे से और जो जार के अंदर लगा रह गया है उसमें थोड़ा-सा पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे। तो यहाँ पर देखें बस चलाते हुए हमें अच्छे से भूनना है और कोई मसाले इसके अंदर नहीं डालने। जो हमने मसाले बनाकर रखे हैं बस उसी से ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनेगा। साथ में ही हम नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से। मैंने 1 छोटा चम्मच नमक डाला है। नमक डालकर अच्छे से हम मिला लेंगे। और इसे भुनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, थोड़ी ही देर में ये भुनने लगेगा क्योंकि सारी चीज़ें हमने पहले से ही पकाकर पीसी हैं। तो यहाँ पर बस अच्छे से हमें चलाते रहना है। बहुत ही बढ़िया हमारी जो ग्रेवी है वो बनकर तैयार होगी अगर इस तरीके से हम बनाते हैं। अब यहाँ पर जो हमने मसालों को दरदरा पीस कर रखा है वो भी डाल देंगे, डालकर अच्छे से मिला लेंगे और इसके अंदर कोई मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है, इसी से ये बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनेगा। तो यहाँ पर देखें मसाले डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये देखें जो तेल है मसाले के ऊपर आने लगा है तो साथ में ही हम यहाँ पर दही डाल देंगे। तो यहाँ पर दही को पहले अच्छी तरीके से फेंट लें और यहाँ पर दही हमें ताज़ा लेना है और ये मैंने पौन कप दही ली है। अच्छे से फेंट लेंगे और इस दही को हम डाल देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे दही डालते टाइम, वरना दही जो है वो फट जाएगी। इस तरीके से हम दही डालने के बाद लगातार चलाते रहेंगे। तो यहाँ पर देखें बस अच्छे से इसे दही को मिक्स कर लेना है 1 से 2 मिनट के लिए लो फ्लेम पर और फिर गैस का फ्लेम मीडियम कर दें। मीडियम फ्लेम पर अच्छे से इसे पका लें। तो यहाँ पर अच्छे से बस मिक्स कर दिया है और जैसे ही इसके अंदर एक उबाल आ जाएगा तो साथ में ही हम यहाँ पर डाल देंगे मलाई। तो यहाँ पर आप चाहें फ्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इस तरीके से दूध के ऊपर जो मलाई आती है वो यहाँ पर निकाल लें। तो यहाँ पर मैंने 1 से डेढ़ चम्मच मलाई को अच्छे से फेंट लिया है, वो भी डाल दी है। इससे जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा।
अच्छे से मिक्स करेंगे, अच्छे से मलाई को मिला लेना है। अब हम यहाँ पर डालेंगे आधा चम्मच जीरा पाउडर, चाहें तो यहाँ पर साथ में ही आप 1 चम्मच कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर तो मैंने जीरा पाउडर डाला है, जीरा पाउडर डालकर अच्छे से हम मिला लेंगे और यहाँ पर इस ग्रेवी को हम पकने देंगे लो फ्लेम पर और इतने हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे दूसरे चूल्हे पर पकने के लिए छोड़ दिया है और यहाँ पर हम एक पैन लेंगे, इसमें 1 से 2 चम्मच तेल को डाल देंगे। तेल को हल्का गरम करेंगे, साथ में ही जो हमने सब्जियाँ कट कर कर रखी हैं वो डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा शिमला मिर्च को जो इस तरीके से काट कर लिया है और एक यहाँ पर टमाटर लिया है मीडियम साइज़ का, एक प्याज़ ली है, उसे हमने इस तरीके से 4 हिस्सों में काट कर इसके जो क्यूब्स हैं उन्हें निकाल लिया है। थोड़ी-सी यहाँ पर अदरक के लच्छे लिए हैं वो डाल दिए हैं, इससे टेस्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा। इन्हें हम लो फ्लेम पर थोड़ा-सा भून लेंगे, एकदम सॉफ्ट नहीं करेंगे, हल्का-सा क्रंच रहना चाहिए सब्ज़ी के अंदर। जैसे ही ये सब्ज़ी जो है वो भुन जाएगी तो हमने जो मसाले पकने के लिए छोड़े हैं वो भी अच्छे से पक गए हैं। तो यहाँ पर देखें तेल जो है वो अच्छे से ऊपर आने लगा है, तो इसके अंदर हम थोड़ा-सा पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा कप से भी कम पानी डाला है, पानी डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके अंदर थोड़ा-सा उबाल आने देंगे। पानी जो है पानी के अंदर अच्छे से उबाल आ जाएगा तो यहाँ पर जो हमने पनीर को काट कर रखा है वो यहाँ पर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और 2 से 3 मिनट के लिए लो फ्लेम पर इस पनीर को साथ में हम पका लेंगे ढककर। तो यहाँ पर देखें जैसे ही पनीर जो है ग्रेवी के साथ पकेगा तो साथ में ही हम यहाँ पर डाल देंगे जो हमने सब्जियों को भून कर रखा है वो भी ऐड कर देंगे इसके साथ। डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से इसे मिला देना है और ढककर 3 से 4 मिनट के लिए लो फ्लेम पर फिर से पका लेना है। तो बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सी रेस्टोरेंट स्टाइल हमारी पनीर मखनी हांडी बनकर तैयार हो जाएगी। आपको बाहर से कोई और चीज़ लाने की ज़रूरत नहीं है, घर पर ही बहुत ही आसान तरीके से बन जाती है। 3 से 4 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लिया है और ये देखिए कितनी बढ़िया तरीके से पककर तैयार हुई है। अच्छे से एक बार चलाकर मिक्स कर देंगे और साथ में ही हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और 1 से 2 यहाँ पर हरी मिर्च ली है वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चाहे तो आप यहाँ पर 1 से 2 चम्मच ऊपर से मक्खन भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर तो मैंने बस हरी मिर्च और हरा धनिया डाला, अच्छे से मिक्स कर लिया और ये देखें बहुत ही टेस्टी हमारी मज़ेदार सी पनीर मखनी हांडी बनकर तैयार है। आप इसे रोटी, नान किसी के भी साथ खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगेगी। अगर आपको आज की रेसिपी थोड़ी-सी भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफ़िकेशन मिलती रहे। मिलते हैं किसी एक और नई रेसिपी के साथ।